दोस्तों, सर्दी का मौसम आ चुका है, यानी ठंडा ठंडा मौसम आ चुका है। इस मौसम में सर्दी, जुकाम, बुखार, सिर दर्द होना आम बात है। वहीं कुछ लोगों का पाचन तंत्र भी कमज़ोर हो जाता है, जिस कारण इस मौसम में उन लोगों का खाना ठीक से पच नहीं पाता है, जिस कारण उन्हें कब्ज, पेट साफ ना होना, सिर दर्द, गैस, एसिडिटी जैसी समस्याएं हो जाती हैं। कुछ लोगों को ज़्यादा ठंड लगती है, तो कुछ लोगों को जल्दी व बार बार ठंड पकड़ लेती है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दी जुकाम जैसी इन्फेक्शन से होने वाली बीमारी से बचने के लिए क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। यदि आप इस मौसम में अच्छी डाइट को सही मात्रा में लेते हैं तो सर्दियों में होने वाली छोटी मोटी दिक्कतें जो खास करके आपको सर्दियों में ही होती हैं, वे आपके आसपास भी नहीं भटकेंगी। तो अगर आप सर्दी के मौसम में अपने शरीर को स्वस्थ, रोग मुक्त व हेल्दी बनाए रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, डाइट बहुत अहम होती है किसी भी शारीरिक समस्या से निपटने के लिए। अगर आप अच्छी डाइट लेते हैं और मौसम के व अपने शरीर के अनुकूल डाइट लेते हैं तो हर मौसम में आप अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। ऐसे ही कुछ फूड हैं जिन्हें यदि आप सर्दियों में लेते हैं तो आपको सर्दी जुकाम होगा नहीं, और अगर होता भी है तो रिकवरी जल्दी हो जाएगी। तो दोस्तों, सर्दियों में आपको लहसुन ज़रूर लेना चाहिए। लहसुन में एंटीवायरल और एंटी फंगल गुण होते हैं और इन्हीं गुणों की वजह से खास तौर से सर्दियों में ज़्यादातर इसका इस्तेमाल किया जाता है। लहसुन को सूप में मिलाकर इसे और लाभकारी बना सकते हैं, जो सर्दी जुकाम के लक्षणों को कम करता है। किंतु ध्यान रखिएगा कि आपको लहसुन से किसी प्रकार की एलर्जी तो नहीं है। यदि एलर्जी है तो आप ये ना लें। सर्दियों के मौसम में हरी सब्जियां भी भरपूर मात्रा में बाजार में मिलती हैं, इसीलिए इनका सेवन भी जरूर करें। बीमार होने पर हरी सब्जियों का सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए। पालक, पत्ता गोभी आदि सब्जियों में पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियों में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इसीलिए आप इनका सेवन जरूर करें। अब बात करते हैं उन फूड्स की जिन्हें आपको सर्दी के मौसम में नहीं लेना चाहिए। जंक फूड्स यानी तले भुने भोज्य पदार्थों में बहुत अधिक वसा यानी फैट होता है, जो सर्दी जुकाम को बढ़ाता है। इसके अलावा तले हुए खाद्य पदार्थ पाचन तंत्र को भी प्रभावित करते हैं, जिस कारण खाना सही ढंग से डाइजेस्ट नहीं हो पाता और गैस, एसिडिटी, कब्ज, पेट साफ ना होना, भूख ना लगना, इनडाइजेशन जैसी समस्याएं हो जाती हैं। लिहाजा सर्दियों में जंक फूड खाने से परहेज करना ही बेहतर है। प्रोसेस्ड फूड यानी डिब्बा बंद खाद्य पदार्थों में बहुत अधिक मात्रा में फ्रुक्टोज, कॉर्न सिरप, सोडियम जैसी शरीर को नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ें मिली होती हैं, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती हैं। इसीलिए इस प्रकार की खाद्य सामग्री का सेवन करने से भी बचना चाहिए। किंतु दोस्तों, इनके अलावा कुछ और भी खाद्य पदार्थ हैं जिनका सेवन यदि आप सर्दियों में करते हैं तो आप सर्दियों में भी स्वस्थ रहेंगे और आप हेल्दी बने रहेंगे। उनके बारे में हम आपको अपने अगले वीडियो में बताएंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।